ये व्हाट्सअप गाइस बैक टू चैनल किंग में। तो गाइस आज की वीडियो में हम फिर से खेलने वाले इंडियन लाइट 3 को ज़्यादा पगला हो गया। सॉरी। तो ये देखो ओपन करते हैं हम अपना इंडियन बाइक 3D। चलो फटाफट खुल जा सिंपल ब्लिंग। चीट कोड नहीं बताने वाला, आज मैं फनी करूँगा बहुत कुछ। चलो अपन की बात करना है अब अगली वीडियो में 12 से कुछ चीट कोड गेम के प्लीज हाथ प्लीज बता देना।